परीक्षित महाराज जी, अरे राखो मेरी लाज सभा के बीच, अरे पवन सुत अंजन के लाला। परीक्षित महाराज जी आनंद में आए रहे। भगवान के नाम पर जो तालियां बजाते हैं, राम कथा सुंदर कर तारी, तरकारी ना है कर माने हाथ। और भगवान का कीर्तन, भगवान का सत्संग तभी बनता है तब हम और आप तालियों से और मीठी मीठी बाणी से भगवान का नाम लेते हैं, है ना। तो ताली बजा करके बड़े प्रेम से भगवान की वंदना बोलेंगे आप लोग। जो बड़े प्रेम से भगवान की वंदना बोलते हैं, भगवान उनकी बिंद बाधाएं खत्म कर देते हैं। राखो मेरी लाज सभा के बीच, राखो मेरी लाज सभा के बीच, पवन सुत अंजन के लाला। बनो है अरे गाए तो चारों तबन बनो है। लला अरे गाए भी साला, पवन सुती अंजन के लाला। पवन सुते अंजन के लाला। परीक्षित महाराज जी, अरे गाय की तैयारी करो आरती, अरे गाय की तैयारी करो आरती, अरे गाय की तैयारी करो आरती, अरे गाय की माला, अरे गाय की माला
छोकरी लाज सभा के बीच बाबा बस की अंगन के लाला परीक्षित महाराज जी सभी लोग मिलकर के ताली बजा। अरे पति पति करो आरती। अच्छा अरे पति पति करो आरती। अरे तुलसी की माला तुलसी की माला बाबा रस के अंगन के लाला अरे अंगन के लाला बाबा रस के अंगन के लाला बोलिए वृंदावन बिहारी।